अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमान और आप देख रहे हैं स्ट्रीम हंगर यूट्यूब चैनल। मोटरसाइकिल बहुत गंदी हो गई थी, सोचा कि इसको ज़रा साफ़ सुथरा किया जाए। सर्विस के बाद इसको मैं ले गया मैकेनिक के पास और बहुत सारा काम था होने वाला, इंजन का काम था इसका। तो हमारे मैकेनिक साहब ने फ़ौरन इसको खोलना शुरू कर दिया। जो जो काम उन्हें बताया गया था वो उसको स्टेप बाय स्टेप करने में मशगूल हो गए। बहुत ही हुनरमंदी और बहुत ही स्किल के साथ उन्होंने इसका काम किया। इंजन ऑयल चेंज कर रहे हैं, इसका प्रेशर प्लेट्स और इसकी जो होती है क्लच प्लेट्स वो रिप्लेस हुई हैं, क्योंकि पिकअप इसकी खासी कम हो गई थी। उसके बाद ब्रेकों का काम हुआ, अगली और पिछली ब्रेक्स। साथ में टीम ने सफाई सुथराई पेट्रोल के साथ बहुत अच्छी तरह साफ़ किया। साथ साथ मैं वीडियो बनाता रहा। मैंने कहा चलें आप लोगों को दिखाता हूँ कि ज़ीशान साहब जो हमारे मैकेनिक हैं उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से काम किया है। सलेंसर की कुछ सेटिंग होने वाली थी, वो इंसान ने बहुत अच्छे तरीके से कर दी है। इसके मडगार्ड्स के जो चप्पू जिनको कहते हैं, जो आगे और पीछे होते हैं, वो रिप्लेस हुए हैं। हैंडल इसका जो है वो बहुत प्रॉब्लम कर रहा था, उसके कप्स जो हैं वो नए डलने वाले थे। तो भाई साहब कहने लगे कि ये देखें कप जो है वो मेरा ख्याल आपने पहली दफ़ा रिप्लेस करवाने हैं। जब से बाइक ली थी इसके कप वही चल रहे थे। हैंडल जिसकी वजह से थोड़ा सा डिस्टर्ब कर रहा था। सारा काम मैकेनिक ने खुद, यानी ज़ीशान साहब ने, और साथ उसके एक असिस्टेंट थे, उन्होंने किया है। बहुत ही मज़ा आया काम करवा के, बहुत अच्छा साफ़ सुथरा काम किया है। ये फैसलाबाद के लोग जो काम करवाना चाहते हैं वो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपको इनका एड्रेस बताऊंगा। मिले चौक जो आपने देखा होगा, मिले चौक के पास इनकी शॉप है। ये अब आप पे मुनसर है कि आप कितनी दिलचस्पी लेते हैं, और अगर बाइक का काम आप जहाँ से भी करवा रहे हैं वहाँ से मुतमिन नहीं है तो फिर मैं आपको रिकमेंड करूँगा और आपको इनका प्रॉपर एड्रेस बता दूँगा। मैं फ़र्स्ट टाइम इनके पास गया था बाइक लेके। मैंने सुना था कुछ दोस्तों से कि बहुत अच्छा यहाँ पे काम किया जाता है बाइक का, और बहुत ही मुनासिब पैसे लेते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर बिल नहीं बनाते। पार्ट्स भी इन्होंने बहुत ही मयारी, मतलब कुछ जेन्युइन और कुछ जो अच्छी कंपनी के हैं वो इस्तेमाल किए हैं, और मुझे बता के कि ये फ़लाँ कंपनी का है, ये फ़लाँ का है। तो जो हमने कहा वही लो जी, फाइनल हो गया। ओ भाई साहब स्टंट कर रहे हैं, ये तो ऐसे लगा कि जैसे ना कोई फिल्मी सीन हो गया। हमारे मैकेनिक जब अपने काम से मुतमईन हो गए और बाइक की ट्राई ले ली तो हमने बिल पे किया, रसीद ली, बहुत ही मुनासिब बिल बना।
और स्पेशली अपने मकैनिक साहब का शुक्रिया अदा किया।